हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आई हूँ एक ऐसा होम रेमेडी के साथ। देखिए फ्रेंड, क्या होता है घर घर में कफ एंड कोल्ड यानी सर्दी खांसी बहुत मिलती है। और क्या होता है, यहाँ तक खांसते खांसते सांस भी फूल जाती है और छींकना और खांसना तो आम बात है। तो बहुत ही कम उपकरणों के साथ यानी कि इंग्रेडिएंट्स से आप इसे बना सकते हैं और इससे आप लेकर सांस फूलना से कैसे बच सकते हैं, ये आप ध्यान से सुनिए। फ्रेंड, तो क्या क्या लीजिएगा। पहले 1 टीस्पून काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून लौंग यानी कि क्लोव, लेकिन फूल के साथ। लौंग का फूल मत फेंक दीजिएगा, उसको भी लीजिएगा। और 1 टुकड़ा दालचीनी का यानी कि 1 इंच सिनामन आपको लेना है। ये तीनों चीज़ यानी काली मिर्च, लौंग और दालचीनी को आप पहले सूखा भून लीजिए। उसके बाद उसका दरदरा पीस लीजिए, यानी कि थोड़ा मोटा पीसिए, फाइन पाउडर मत कीजिए। उसको रख दीजिए अलग से। अब 1 टुकड़ा अदरक का लीजिए यानी कि जिंजर, उसको भी थोड़ा सेक लीजिए। सेकने के बाद उसको ग्रेट करके यानी कि कद्दूकस करके उसका रस निकाल लीजिए, 1 टीस्पून जितना। अब तीनों जो पाउडर बना के रखे हैं, लौंग का, काली मिर्च का और दालचीनी का, उसके साथ ये अदरक का जो रस आप निकाले हैं उसको मिला लीजिए। अब इसमें 1 चुटकी हल्दी, अगर हल्दी शुद्ध ना हो तो कच्ची हल्दी का रस 1/3 टीस्पून ले लीजिए और सेंधा नमक 1 चुटकी उसमें मिला लीजिए। ये हो गया इसका मिक्सचर। अब इसमें 1 टीस्पून आप मिलाइए शहद यानी कि हनी। ये थोड़ा मिक्स करके आप रख लीजिए। अब दोस्तों, इसको आपको कैसे लेना है, तो ये बताने से पहले मैं चाहूँगी कि मेरा जो चैनल है इसे आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आप बहुत कम उम्र के बच्चे को पिला रहे हैं, छोटे बच्चे को यानी 2 से 6 साल तक, तो आप 1/4 टीस्पून उसे दीजिए। फिर उसे गुनगुना पानी पिलाइए। तो कब देंगे? ब्रेकफास्ट से आधा घंटा पहले और सोने के समय, जब वो सोने जा रहा है उससे पहले उसे दीजिए, लेकिन दोनों टाइम ही गुनगुना पानी देना है। अब उससे थोड़ी उम्र के बच्चे यानी 7 साल से 13 तक के बच्चे को आप 1/3 टीस्पून पिलाइए, वही सुबह और रात के सोते समय। ब्रेकफास्ट से आधा घंटा पहले और रात को सोते समय, दोनों टाइम ही गुनगुना पानी दीजिए। जो भी इसको लेंगे गुनगुना पानी उसके साथ लेना है, यानी ल्यूकेवार्म वाटर उसके साथ लेना है। फिर आते हैं 18 साल तक बच्चे के लिए। उसको क्या करेंगे? उसको 1/2 टीस्पून सुबह, 1/2 टीस्पून रात को, वही ब्रेकफास्ट से पहले आधा घंटा और रात को सोते समय, फिर गुनगुना पानी। अगर उससे ज़्यादा उम्र है तो 1 टीस्पून सुबह, 1 टीस्पून रात को लीजिए। दोस्तों, अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप इस रेमेडी को ऐसे बनाइए कि सारा दिन में आप 1 ही टीस्पून हनी आपके अंदर जाए। इस तरह से आप इसे बनाइए। इससे आप 3 दिन तक प्रयोग कीजिए। अगर तब भी आपको ठीक नहीं हो रहा है और ज़्यादा है तो 7 दिन तक आप इसे कर सकते हैं। और फ्रेंड, मैं चाहूँगी इसे आप शेयर कीजिए, क्योंकि इससे जो जो पीड़ित हैं वो इससे लाभ उठा सकते हैं। अगर आपको इसे लाभ मिला है तो ज़रूर मुझसे शेयर कीजिए। तो क्या होगा, मेरा जो मोटिवेशन है वो बूस्ट अप होगा और मैं नया रेमेडी के साथ आऊँगी। तो फ्रेंड, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज के लिए इतना ही। बाय।